The lyrics here. We are not going to attempt to sing. Okay, let's pray. Father, we thank you. Thank you for the song. For the worship. For the worship. Thank you that it reminds us. That you and you alone are good. There is no one like you. And no matter what happens, और चाहे कुछ भी हो in this world, इस संसार में in our lives, हमारे जीवन में you are good, और आप भले हैं nothing can change that, Father. और उसको कुछ भी नहीं बदल सकता है speak to our hearts tonight, Father. और आज की रात हमारे हृदय से बातें कीजिए Lord, your word, और आपके वचन पर the entrance of your word gives light, और आपके जो हृदय आपके वचन हृदय में जाए and it gives us light, और हमको ये जीवन ज्योति देते हैं comfort, और शांति देते हैं motivation, और हमको उत्तेजना देते हैं so help us tonight, God. और आज की रात हमारी सहायता कीजिए First Samuel chapter 21 और पहला सामुएल अध्याय 21 and this is from verses 10 to 15 और वचन 10 से वचन 15 तक and this is David here और यहाँ पर दाऊद हैं we will talk about leaning, learning to lean on God और हमसे देखेंगे कि परमेश्वर पर भरोसा करना in verse 10 David rose and fled that day from Saul and went to Achish, the king of Gath. और तब दाऊद चला और उसी दिन साउल से डर के मारे भागकर गात के राजा आकीश के पास गया। Now this is we know this man, right? और आप इस व्यक्ति को जानते हो? He killed Goliath with one stone. और एक पत्थर से इसने गोलियत को मारा। God guided the stone. और परमेश्वर ने उस पत्थर को अगुवाई किया। He's a great musician. और ये एक अच्छा बजाने वाला है। Worship. और आराधना करें। Know who he is. और हम जानते हैं कि ये कौन है। He's a singer of Israel. और वो इज़राइल का एक गायक है। When he sings. और जब वो गाता है। The spirit comes upon him. और आत्मा उसके ऊपर आती है। Even the demons flee. और जो दुष्ट आत्माएं होती हैं वो भाग जाती हैं। He has a reputation of killing 10,000s. और उसकी एक नाम है कि उसने 10,000 को मारा है। Song is like Saul has killed his thousands, David has killed his 10,000. और जैसे कि एक वचन है यहाँ पर कि साउल ने हजारों को मारा लेकिन दाऊद ने लाखों को मारा। And people we know that are thinking he's the next king aur logo ka ye vichar hai ki agla raja yahi hone wala hai but in verse 10 of 1 samuel 21 aur pehla samuel adhyay 21 vachan 10 mein yahan par is prakar se kehta hai he fears saul aur wo saul se dar gaya but he goes to the philistine king aur wo philistine ke raja ke paas mein jata hai what has happened now aur yahan par kya hota hai how come a man और कैसे एक व्यक्ति who has defeated the Philistines, और जिसने फिलिस्ती को हराया killed Goliath, गोलियत को मारा king of Gath, that's where Goliath comes from. और जहाँ से गोलियत आता है गात के राजा he goes to that king, और उस राजा के पास में जाता take refuge, और वहाँ पर जाकर शरण लेता he wants to be helped by that man, और उस व्यक्ति से सुनना चाहता है in 11 verse 11 और वचन 11 the people realize that this is David. और लोग पहचानते हैं कि ये दाऊद ही है। Isn't this the guy of whom it is sung that David has killed his 10,000? और क्या ये वो व्यक्ति नहीं है जिसने गाना गाया है कि साउल ने हजारों को और दाऊद ने लाखों को मारा? Verse 13. और वचन 13. So he acted as like mad before them. और उसके सामने वो एक बावले जैसे हो जाने का धौम करता है। Scribbled on the doors. Let the saliva run down his beard. और जो उसकी मुंह से जो वो लाल चूती है। It says, why is he behaving like a madman? और क्यों ये एक मूर्ख के समान बर्ताव करता है? Think of this story sometimes. और जब इस कहानी के बारे में हम कभी सोचते हैं, he has to act like a madman. और उसको एक पागल के समान जो वहाँ पर घूम करना पड़ा। Why would this man who is so courageous, bold, have to act like a madman? और एक ऐसा उत्साहित व्यक्ति को क्यों एक बावले व्यक्ति के समान घूम करना पड़ता है? Because he's in the wrong place. क्योंकि वो एक गलत स्थान में है। And he's taking refuge in a wrong person. और एक गलत व्यक्ति के यहाँ पर शरण लेता है। And so God will have to teach him something. और परमेश्वर को कुछ ना उसको सिखाना है and we'll see that from the first Samuel chapter 18 God is teaching him something और हम देखते हैं कि पहला सामुएल अध्याय 18 से परमेश्वर उसको कुछ सिखाना चाहता है God will bring him down to this person और परमेश्वर इस व्यक्ति के पास में उसको लेकर आता है place और एक स्थान पर before he makes him the king और पहले कि उससे वो राजा बनाए he bring him to a point of like there is no one for him और उसको ऐसे स्थान पर लेकर आता है ताकि उसको ये मालूम हो जाए कि उसके उसके लिए कोई नहीं है except God
केवल परमेश्वर ही वांट्स टू ब्रिंग हिम टू अ पॉइंट वेयर डेविड हैज टू रिकॉग्नाइज ओनली गॉड इज द सोर्स ऑफ माय स्ट्रेंथ और परमेश्वर उसको एक ऐसे स्थान पर लेकर आता है ताकि दाऊद ये पहचाने कि केवल परमेश्वर ही उसकी सामर्थ्य का एक स्रोत है चैप्टर 21 द फर्स्ट 9 वर्सेस और जब हम पहला सामुएल अध्याय 21 के वचन 1 से 9 तक पढ़ते हैं प्लेस ही गेट्स अ कॉन्सेक्रेटेड ब्रेड ही ईट्स इट बट देयर इज समथिंग दैट कम्स इन हिज हैंड और हम देखते हैं कि वो जाता है और पवित्र रोटी को खाता है उसके हाथ में कुछ है इट्स sword of Goliath aur wo daud ki talwar hai it says there was no other sword like Goliath's sword aur Goliath ki talwar ke jaisa koi talwar wahan nahi tha and this was the same sword that David took from his hand and cut Goliath's aur ye wahi talwar hai jo daud ne Goliath ke haath se lekar uski gardan ko kaata tha it's a beautiful picture this time aur ye ek acha tasveer yahan par banta hai the priest is there aur yajak yahan par hai he is eating the consecrated bread aur jo pavitra roti ko khaya hai he has the sword of Goliath that should be Goliath ki talwar bhi hai it should be enough to remind him और उसको ये याद दिलाने के लिए काफी है What God has done through him. और परमेश्वर ने उसके द्वारा क्या किया He takes that sword of Goliath and goes and depends upon the Philistine king for safety. और वो उस तलवार को लेकर फिलिस्ती के राजा के यहाँ पर जाता है और उसके ऊपर निर्भर करता है Wrong place to take refuge. और एक गलत स्थान जहाँ पर वो शरण लेता है It's like us. और ये हमारी तरह है If we go to the world and say, "Please take care of us because No one, God doesn't care for me. The church doesn't care for me. अगर हम जाकर संसार को कहें कि मेरी देखरेख कीजिए क्योंकि परमेश्वर और कलीसिया मेरी देखरेख नहीं है। And under our arm, we have the Bible also with us. और हमारे बगल के नीचे बाइबल भी है। And we are going to the world and saying, "Take care. God doesn't love me. The church doesn't love me. No one. But I have the Bible here." That's how David is right. और संसार में जाकर यदि हम कहें कि हमारी देखरेख करें, बाइबल हमारे पास में है, परमेश्वर हमारी देखरेख नहीं करता है, परंतु हम उसके समान है, बाइबल हमारे साथ में है। God has bring him that point. और परमेश्वर को उस स्थान पर उसको लेकर आना था नो वन बट गॉड परंतु उसको कोई नहीं ला सकता केवल परमेश्वर ही लेकर आ सकता That's है where God will bring us also. और परमेश्वर हमें भी लेकर आता है In Psalm 118 verse 8 और भजन संहिता 118 के 1 में इस प्रकार से कहते हैं Better trust in the Lord than take refuge in man. और मनुष्य से परमेश्वर में शरण लेना मनुष्य को भरोसा करने से उत्तम है। People say that if you calculate it, then that's the central chapter of the Bible, Psalm 118. और जब हम देखते हैं कि जब इसको हम जोड़े तो ये भजन संहिता जो 118 का है बाइबल का बीच का हिस्सा है। And 16 verses, so verse number 8 is the central verse. और जो उसका 16 वचन है उसके अंदर आठवां वचन जो Do not take refuge in man, but trust in God. और मनुष्य की शरण मत ले परंतु यहोवा पर भरोसा करो। You know what the next verse says? और क्या अगला वचन कहता है? Do not take refuge in the princes, but trust in God. और राजकुमारों में भी अपना भरोसा ना करें। And the word princes there is not like evil kings, it is good kings. और जो दुष्ट राजा के बारे में नहीं परंतु अच्छे राजकुमारों के बारे में। This is what the psalmist is saying. और इसलिए भजन संहिता का लिखने वाला कहता है। David to that point where he has to trust only in God, not in man. और परमेश्वर उसको दाऊद को ऐसे स्थान पर लेकर आता है जहाँ पर उसको परमेश्वर के ऊपर भरोसा करना ही है। Because you know, in our lives too. और हमारे जीवन में भी ऐसा होता है। We also depend upon people. और हम लोगों के ऊपर निर्भर रहते हैं। Where we work. जहाँ पर हम काम करते हैं। परिवार में। Opposition. और जो bank balance. और bank पे। Bank में bank balance भी। Bank पे इतना है उसके ऊपर। You know, so And it's not wrong. और ये गलत नहीं। Like you cannot say, I am married, but I don't depend upon my wife. You know, I और मैं शादी कर चुका हूँ, अपनी पत्नी पर निर्भर नहीं रहता हूँ। मैं सिर्फ परमेश्वर पर निर्भर रहता हूँ। Liar. And the wife says, I don't depend upon my husband, only God. और पत्नी भी ऐसा कह सकती है कि मैं पति पर निर्भर नहीं रहती, परंतु परमेश्वर पर ही निर्भर रहती हूँ। We need our support. We need someone we can go talk to. Interact with, so we need someone to depend upon. Of course, we do. हम मनुष्य हैं, हमें एक दूसरे की सहायता की जरूरत है। Like if your child comes and says, "Father, I depend upon you," say, "No, trust on God." You won't say that, right? Because oh, of course, you are a child, right? और जैसे कोई एक बच्चा है वो कहता है कि मैं पिता तुम पर भरोसा रखता हूँ, तो पिता है जो बच्चे को धुतकारता नहीं जब उसको एक्सेप्ट कर करेक्ट ना। David has a position in the kingdom. और उस राज्य में दाऊद के पास में एक पति है। He had one personality. और फर्स्ट सैमुएल उसका अध्याय था। He was in Saul's court. और एक छोटे से जगह पर है। He is a known musician. और एक गायक के रूप में जाना जाता है। He has a name. उसका एक नाम है। Goliath killer. और गोलियत को मारने वाला। He has a wife who is the king's daughter. और एक पत्नी है जो राजा की बेटी है। His best friend is the king's son. और जो उसका जो खास मित्र है वो राजा का लड़का है। And he has a pastor called Samuel. और एक पासवान भी है जिसका नाम सामुएल है। It's very easy at that time. और ये उस समय बहुत आसान है। To depend on any one of them or all of them. और सब किसी पर निर्भर रहना और उन पर निर्भर रहना। And so little by little. और धीरे-धीरे।
God begins to remove the support structures of David. और वो सहायक लोग उनके जीवन से निकालने लगा. Overnight. और एक रात के. He will lose the position. वो अपनी पदवी खो देता है. He will lose his fame. अपना नाम खो देता है. He will leave Michal and he has to run. और उसको भागना पड़ता है. He will be away from Samuel. और सैमुएल से दूर हो जाता है. And he will be away from his friend Jonathan also. और जोनाथन से भी दूर हो जाता है. And God brings him to that point. और परमेश्वर उसको इस स्थान पर लेकर आता है. That he will be only trusting in him. ताकि जहाँ पर वो परमेश्वर के ऊपर विश्वास कर सके. And this is interesting how the Bible, how the chapters are placed, because this chapter is before, of course, 1 Samuel 23, when 400 depressed, discontent people come to David. और ये वो अध्याय है जहाँ पर 400 लोग उसके पास में आते हैं जो थके हुए होते हैं, निराश होते हैं. So what happened between was 1 Samuel 21 when he's acting like a madman? And 1 Samuel 23, when people come to him. और क्या होता है कि जब सामुएल अध्याय 20 में. Sorry, 1 Samuel 22. और पहला सामुएल उसका. 22 में. 22 के पास आते हैं. What happened between that time? और उसके बीच में क्या होता है? He learned to depend upon God. वो परमेश्वर के ऊपर निर्भर रहना सीखा. He came to a point where he had to learn how to depend upon God. और एक ऐसा समय आता है जहाँ पर वो केवल परमेश्वर के ऊपर ही निर्भर रह सकता है. And when we read the scriptures, there are two psalms written by David during this time. और हम देखते हैं कि अगर दो भजन संहिता इस समय के दौरान उसके द्वारा लिखा गया. Psalm 34 और भजन संहिता 34 and Psalm 56 और भजन संहिता 56. Psalm 56 keeps talking about I will praise His word, I will praise His word, I will praise His word. और भजन संहिता 56 इस प्रकार से कहते हैं कि मैं उसके नाम की उस बढ़ाई करूंगा, महिमा करूंगा. And Psalm 34 talks about when you, what happens when you depend upon God. और वो भजन संहिता 34 इस प्रकार से बात करती है कि जब हम परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं तो क्या होता है. And this is like an application for us. और ये हमारे लिए एक लागूपन है. Sometimes in life, कभी-कभी हमारे जीवन में, we can begin to depend upon a person, a situation, or something about ourselves, and God can come in the second place. और कभी ऐसा होता है कि हम किसी व्यक्ति पर, किसी बातों पर निर्भर हो जाते हैं और परमेश्वर को दूसरा दर्जा अपने जीवन में देते हैं. And when that happens, और जब ऐसा होता है, God will successfully, और परमेश्वर सफल तरीके से, He will dismantle us. और तो हमें बिखेर देता है. Till we come back and put our trust in Him. और जब तक हम उस स्थान पर आकर परमेश्वर पर भरोसा ना करें. When kids are doing this jigsaw puzzle. और जब एक खेल है, उसको बच्चे खेलते हैं. And the last piece is to go in. और जो आखिरी बचा होता है, जहाँ उसको लगाना होता है स्थान पे. Then the mischievous one comes. जो मस्ती करता हुआ आता है. जो मस्ती करता है और कभी कभी ऐसा ही हमारे साथ और सब कुछ मेरे पास में और एक ही चीज और परमेश्वर आकर उसको हिला देता है ताकि तुम उसके पास और यहाँ पर भी ऐसा ही होता है. In the book of Judges, that is what is happening all the time. और न्याय की पुस्तक में हर समय ऐसा होता है. We spoke in Santa Cruz about Gideon last week. और पिछले सप्ताह में संत क्रूज में हमने गिदियन के बारे में बात की. That you know God helps those who cannot help themselves. और परमेश्वर उनकी सहायता करता है जो अपनी सहायता नहीं कर सकते. The word says God helps those who help themselves. It's wrong. It's not right. और जैसे संसार कहता है कि जो अपनी सहायता करता है परमेश्वर. Do your best and God will do the rest. और अपना पूरा करो परमेश्वर अपना करेगा. He won't do anything. वो कुछ नहीं करेगा. He brings you to a point where he cannot do anything and then he begins his work. और वो आपको ऐसे स्थान पर लेकर आएगा जहाँ पर आप कुछ नहीं कर सकते हैं ताकि वो कार्य कर सके. Why? क्यों? Because then he gets the glory. क्योंकि उसमें उसकी महिमा होती है. Jealous God. क्योंकि वो जलन करने वाला परमेश्वर है. He does not share his glory with others. वो अपनी महिमा किसी के साथ में नहीं बांटना चाहता. That's not the reason. और ये कारण नहीं है. Because there is something that we should learn. और कुछ ऐसी बातें हैं जिसे हम सीखते हैं. Fulfill the purpose of our life. ताकि वो हमारे जीवन का उद्देश्य पूरा होने में सीखे. Like David, from there we'll go into a cave. और क्योंकि दाऊद वहां से एक गुफा में जाता है. And yet people know whom to go to. और ताकि लोग जाने कि किसके पास में जाना है. So these depressed, discontent people don't go to the king, they go to a man who's hiding in a cave. और ये निराश व्यक्ति जो परेशान है, एक राजा के पास में नहीं जाते हैं, उस व्यक्ति के पास में जाते हैं जो गुफा में छिपा हुआ है. क्यों? He depends on God. That's why. क्योंकि वो केवल परमेश्वर पर ही भरोसा रखता है. That's what we need to learn too. और यही हमें सीखने की जरूरत है. Whatever happens, जो कुछ भी हो, we have to keep God first. हमें परमेश्वर को पहला स्थान देना है. And lean upon Him only. और उसके ऊपर ही भरोसा रखना है. Not our understanding. और हमारी समझ में नहीं. Not our thoughts. हमारे विचारों में नहीं. Not my background. और मेरे भूमि में नहीं. What I have done. क्या मैंने किया. What I'm doing. क्या मैं कर रहा हूँ. How much I have. कितना मेरे पास में है. How much I don't have. और कितना मेरे पास में नहीं है. None of those things matter. और इन बातों में कोई मुद्दा नहीं रखता है.
We'll see that in Psalm 34 in a while. We'll reach Psalm 34. और भजन संहिता 34 में थोड़ी देर में देखेंगे. That is what exactly he is talking about in Psalm 34. और इसीलिए वो भजन संहिता 34 में क्या बात करता है? Where do you depend upon? आपको कहाँ पर भरोसा रखना है? और किसके ऊपर भरोसा करना है? Like the story of Gideon is the same. और गिद्यान की कहानी भी ऐसे ही है. God appears to him. परमेश्वर उसको दिखाई देता है. He is a mighty man of valor. और ये वीर. ये शूरवीर योद्धा. शूरवीर योद्धा. परमेश्वर किससे बात कर रहा है? यू आर द माइटी वॉरियर. और तू एक वीर योद्धा है. सो गॉड विल नॉट लुक एट अस हाउ वी आर. और परमेश्वर हमें नहीं देखता है कि हम कैसे हैं. But what we become when he is with us. और जब हम क्या बन जाते हैं जब वो हमारे साथ में है? That's how God looks at you. और इसीलिए परमेश्वर हम पर देखता है. That's the finished work. और यही संपूर्ण कार्य है. That's our identity. और यही हमारी पहचान है. You will hear in the class the riches of his grace. और उसकी धनिता की जो. All the spiritual blessings are already yours. और आपको सारी आत्मिक आशीषें दी गई हैं. Like you know, so he is hiding. और वो छिपा हुआ है. And God tells Gideon. और परमेश्वर गिदियों को कह रहा है. What is Gideon's answer? और गिद्यान का आंसर क्या है? My father told me. और मेरे पिता ने मुझसे कहा था. That he delivered the Jews out of Egypt. क्या आपने इस्राएली लोगों को मिस्र से निकाला है? We know that. हम ये जानते हैं. But now you have abandoned us. और आज आपने हमको त्याग दिया है. Who is he speaking to? और तू किससे बात कर रहा है? Right, Jesus in front of him. और जैसे यीशु के सामने है. He is the Old Testament Peter. और वो पुराने नियम का पतरस है. You don't want Gideon as a friend beside. और इसको गिद्यान ऐसा नहीं चाहिए जो आपको गिद्यान आपका दोस्त नहीं चाहिए. You don't want it. उसको नहीं चाहिए. Because if you go through a trouble, first he'll scare you. और अगर आप उसके साथ में जाएंगे तो पहले वो डर जाएगा और आपको समस्या रहेगी. Then you doubt God's promises. और फिर आप परमेश्वर के वचनों पर जो संदेह करोगे. And focus on yourself. I am of Benjamin, small tribe, small house. और फिर अपने आप पर ही निर्भर अपने आप को ही देखोगे कि मैं बेंजामिन के छोटे से गोत्र से आता हूँ. God has to bring us to that place. परमेश्वर को हमें उस स्थान पर लाने की जरूरत है. He is our only hope. और जहाँ पर वो केवल हमारी आशा है. He is our only strength. और वही हमारी सामर्थ्य है. And in Psalm 34, David begins to talk about it. और भजन संहिता 34 में दाऊद इस प्रकार से बात करता है. Imagine these moments. और इन बातों को सोचे. In his madness. और उसके पागलपन में. When he runs away. जब वो भागता है. He will write these thoughts. और वो इन विचारों को लिखता है. I will bless the Lord at all times. और मैं परमेश्वर को धन्य कहता हूँ. That's his first line. और ये उसकी पहली आयत है. After running away from the Philistine. और फिलिस्तीनियों से भागने के बाद और मैं यहोवा के नाम को धन्य करूंगा और उसकी महिमा मेरे मुंह में लगातार होती रहेगी और मेरा प्राण उसमें घमंड करेगा. What's he saying now? और यहाँ पर क्या कह रहा है? I've learned to depend that my strength comes when I praise God. और वो कहता है कि मैं सीखूंगा भरोसा करना क्योंकि मेरी सामर्थ्य उसमें से आती है. Like when you're having a bad day. और जब आपका बुरा दिन रहता है. Anyone has a bad day? I heard you're all spiritual people say, I read the Bible and nothing happens. In fact, you read the Bible and then everything happens. Right? But what gives you strength? What gives you strength? और उसका सामर्थ क्या है? क्या कहाँ से मिलता सामर्थ? कहाँ से मिलता है? I will praise. मैं उसकी महिमा करूंगा. मैं यहोवा के नाम को धन्य कहूंगा. His praise will be continued in my mouth. और उसकी महिमा मेरे मुंह में होती रहेगी. A few weeks ago, I was going to a place and I had to meet someone. और एक कुछ समय पहले मैं एक स्थान पर जा रहा था जहाँ पर मुझे किसी से मिलना था. And you know, it was one of those times when I knew what's going to happen there. और मैं जानता था कि वहाँ पर क्या होने वाला है. Like worried and you know. और मैं ये करना नहीं चाहता हूँ ऐसा था. So I walked out of the house. और मैं घर पर गया. सोचने लगा. Not worrying in my mind. And then there's a rickshaw that comes. He's engrossed in the story. Okay. Rickshaw comes. Oh, rickshaw. On the top of the rickshaw, it's written, "Praise Jesus." और उस रिक्शा के ऊपर लिखा है कि यीशु की महिमा हो. Wow, God is speaking to me right now. और परमेश्वर मेरे से भी बात कर रहा है. और मैंने उसको रोका. Sat in the rain. और उसके बाद मैं आया. Hey, who wrote this praise Jesus? और किसने लिखा कि यीशु की महिमा हो? He said, I wrote it. उसने कहा मैंने लिखा है. He said, oh, I'm also a believer. मैं भी एक विश्वासी हूँ. He says, you know what? He said, I'm coming from Kurla. उसने कहा कि मैं कुरला से आ रहा हूँ. And everyone was waving to me.
और सब मुझे रोकने की कोशिश कर रहे हैं और मैंने रुका एंड सडनली आई टुक अ लेफ्ट इन दिस लेन और मैं बाएं लेकर इस जगह पर आया एंड यू पुट योर हैंड एंड आई स्टॉप और आपने हाथ दिखाया गॉड हैड अ प्लान आई थिंक फॉर अस और मैंने सोचा कि परमेश्वर की कोई योजना है हमारे बारे में आर यू आल्सो अ पास्टर आई शुड बी सेइंग दिस टू यू मैंने उससे पूछा कि तुम भी पासवान हो यू बिगिन टू क्राई और वो रोना शुरू कर दिया लेट्स प्रेज गॉड टुगेदर और आइए एक साथ परमेश्वर की महिमा करें 45 मिनट्स यू आर सिंगिंग इन द रिक्शा गेट सिंगल एंड ही इज सिंगिंग एंड आई एम सिंगिंग एवरीवन इज लाइक वाओ और 45 मिनट तक उस रिक्शा में गाते रहे And we came and then I forgot where I was going, what was the meeting was for. We had a meeting, had a good time, I came and I was like, who cares about these things? He knows. Our strength. Verses 4 to 7. I sought the Lord and he answered me. और मैंने परमेश्वर को खोजा उसने मुझे उत्तर दिया और मेरे सारे डर से मुझको छुड़ाया और दाऊद क्यों भागता है क्योंकि साउल का दिल और उसी का केव और वो गुफा में है एंड 400 men have come और 400 लोग उसके पास आए हैं और क्या कहता है I sought the Lord मैंने परमेश्वर को खोजा उसने मुझको उत्तर दिया and he delivered me उसने मुझे छुटकाया from some of my fears और मेरे डर से कुछ से डरों से some of my fears और मेरे कुछ डर से मैं ढूंढ रहा हूं All my fears. और मेरे सारे डर से मुझे छुड़ाया No more fear for David. और दाऊद को कोई डर नहीं है. What he's saying in 4 to 7. और 4 से 7 में कहता है. Learn to lean upon him for protection. और अपनी सुरक्षा के लिए उस पर भरोसा करना सीखिए. Learn to lean on him while praising you get your strength there but also learn to lean on him for protection. और उसकी महिमा करने पर उस पर भरोसा रखिए और अपनी सुरक्षा के लिए. Verses 8 to 10. और 8 से 10. 8 से 10 तक. In verse number 9. और वचन 9. For those who fear him, और जो उससे डरते हैं, भय रखते हैं, जो उसका भय रखते हैं, for them there is no want. और उसके लिए कोई चिंता नहीं है, कोई चीज की आवश्यकता नहीं, there is no want. और कोई जरूरत नहीं है. He brings you to a place. वो आपको ऐसे स्थान पर लाता है. Where God becomes. और जहाँ पर परमेश्वर बन जाता है. The source of everything you need. हर एक बात का स्रोत जो आपको जरूरत है. You don't want anything. चाहे आपको कुछ भी जरूरत ना हो. He is there. You think possible. और वो वहां पर है और आप कहते हैं कि बहुत है I don't need anything else. मुझे कोई जरूरत नहीं He will teach you to lean upon him for provision also. और वो आपको सिखाता है कि आपकी कैसे उपाय करना है जब like आप how could a rickshaw driver from Kurla not stop for anyone and then come and stop for me and I know that I want to hear that word और कैसे एक व्यक्ति जो कुरला से रिक्शा में आ रहा है सब उसको रोक रहे हैं वो नहीं रुकता and है turns out to be a believer. और एक विश्वासी है वो उसने क्या कहा जानते हो stomach cancer उसके पेट का कैंसर है एंड ही वेंट फॉर कीमो वंस और वो कीमोथेरेपी के लिए गया कीमोथेरेपी के लिए गया एंड देन ही एंड हिज वाइफ डिसाइडेड टू से दैट्स इट और उसकी पत्नी उसने उसके लिए वेंट फॉर अ मीटिंग इन सम प्लेस और एक मीटिंग हो रहा था एंड देयर द पास्टर वाज इन हिज हार्ट ही सेड देयर इज समवन हियर हु हैज अ स्टमक कैंसर and I want to tell you you are healed और एक पासवान ने कहा कि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसका पेट का कैंसर है He comes back, goes for the next test. His stomach cancer is gone. और जब वो आकर चेकअप कराने के लिए जाता है, तो कैंसर चला जाता है. He is telling me these things. और वो बातें मुझे बता रहा है. I was trying to tell him full day मेरे संग चलो. और मैंने कहा कि full day मेरे साथ चलो. Next fellowship all day, you know. And this is that verse that came to mind. और ये verse मेरे दिमाग में आया. Those. और वो. Fear him. जो डरते हैं उसका नाम मानते हैं. There is no one. उसको कोई जरूरत नहीं है. Finally. और अंत में. Verse 19 to 22. और वचन 19 से 22 तक many are the afflictions of the righteous और जो धर्मी जन की बहुत से संकट और कष्ट the Lord delivers him out of all of them और परमेश्वर सबसे उनको छुड़ाता है verse 22 और वचन 22 the Lord redeems the soul of his servants और परमेश्वर उसके ध्यान मानने वाले का प्राणों को छुटकारा देता है and no one who takes refuge in him will ever be condemned और जो उसमें शरण लेते हैं वो कभी दोषी नहीं ठहराए जाएंगे और यहां पर क्या कहता है learn to depend upon God he will preserve you आप उस पर भरोसा करना सीखो वो आपको छुड़ाएगा वो आपको संभालेगा वो आपको ही संभालेगा कोई भी आपको नहीं संभाल सकता केवल परमेश्वर ही संभाल सकता है और उसके ऊपर भरोसा रखना चाहिए ताकि लर्न टू लीन अपॉन हिम फॉर प्रोटेक्शन अपनी समस्याओं में उसके ऊपर भरोसा रखें फिर उपाय के लिए और वो हमारी और परमेश्वर उस स्थान पर हमको और उसकी महिमा करें But then you will know. तो आप फिर जानोगे. You will repent. आप निर्भर रहोगे. You will learn. और आप सीखोगे. And that's where God wants to bring us to. और इसी स्थान पर परमेश्वर हमको ले जाना चाहता है. Right?
Paul would say, और पॉल कह सकता है, when I am weak, जब मैं कमजोर हूँ, then I am strong, तब मैं सामर्थ्य हूँ. What that word means? और इसका क्या मतलब कहने का मतलब है? I am content with all these things. और मैं इन सब बातों के लिए संतुष्ट हूँ. I am pleased with all these things. मैं इन सब बातों से खुश हूँ. You know that word? What it means? और इसका मतलब क्या है? Same word in Matthew 3:17 when the Father said of Jesus after his baptism. This is my beloved son in whom I am well pleased. That's the same word Paul uses. In weakness I am so content because God becomes my strength. I am well pleased. So there will be insults, persecutions. He says, let it come because the weaker I get, stronger is his power. तो सताव आ सकते हैं, हमारी बेइज्जती हो सकती है. I am weaker. और जब मैं कमजोर होता हूँ, he'll go stronger. और वो मजबूत होता जाता है. The more I go weak, the more his power increases. और जितना मैं कमजोर होता हूँ, उतना सामर्थ्य होता हूँ. That's why when I know his grace is sufficient. और इसीलिए मैं जानता हूँ कि उसका अनुग्रह मेरे लिए काफी है. God brings us to that place of content. और परमेश्वर हमको उस स्थान पर लाता है जहाँ पर हम संतुष्ट हो जाते हैं. जब हम उसके ऊपर भरोसा करना सीख जाते हैं. आमीन. हमारे साथ है तो हमारे विरुद्ध कौन हो सकता है. अगला जो संदेश है उसका शीर्षक है कि आप मसीह के बारे में क्या सोचते हो. इज अबाउट आवर थॉट्स. ये हमारे विचारों के बारे में है. व्हाट वी थिंक. हम क्या सोचते हैं. व्हाट वी थिंक दैट विल इफेक्ट आवर बिहेवियर. क्योंकि हम जो सोचते हैं वही हमारे व्यवहार को एक तरीके से प्रभावित करेगा. राइट. व्हाट वी आर थिंकिंग इज ऑलवेज कम्स आउटसाइड. हम जो सोचते हैं वो हमेशा एक बाहरी रूप लेकर आता है. इफेक्ट आवर आउटवर्ड बिहेवियर. ये हमारे बाहरी रूप में एक तरीके से प्रभावित करेगा. इन आवर वर्ड्स, इन आवर एक्शन. हमारे शब्दों में, हमारे कार्यों में. इन बिहेवियर. हमारे स्वभाव में. That will, what you think, that आप जो सोचते हो वो हमेशा मदद करेगा. So we'll go through some verses. कुछ वर्षों से हम जाएंगे. Matthew chapter 22. मत्ती का 22वां अध्याय है. Then we'll go to Prov chapter 23. फिर नीति वचन का 23वां अध्याय भी हम जाएंगे. Verse 42. Before that, verse 41, while the Pharisees were gathered together, Jesus asked them, जो फरीसी इकट्ठे थे तो यीशु ने उनसे पूछा, saying, what do you think about the Christ? कहते हैं कि मसीह के विषय में तुम क्या सोचते हो? Like this is a very important question. ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है. Man is depend upon. जिस पर मनुष्य ने एक तरीके से आधारित है. If you got the answer, अगर आपको इसका उत्तर मिल जाता है, then everything is changes. तो सारा नजरिया बदल जाता है. Our thought pattern is changed. हमारा सोचने का नजरिया बदल जाता है. Our behavior is changed. हमारा स्वभाव बदल जाता है. Our character is changed. चरित्र बदल जाता है. Once we get to know Christ, जब हम यीशु को जान लेते हैं, everything is changed. सब कुछ बदल जाता है. Now let's look at Proverbs chapter 23. नीति वचन का 23वें अध्याय में जाते हैं. Verse 7. सातवीं पंक्ति. For as he thinks in his heart, जैसा वो अपने हृदय में सोचता है, it's very important, right? ये बहुत महत्वपूर्ण है. As he thinks in his heart, so is he. जैसा वो अपने हृदय में सोचता है, वैसा ही वह है. What you think about Christ? What you think about Christ? जो आप मसीह के बारे में सोचते हो, so is he. वैसे ही वह है. The way you think about Christ, जैसे आप यीशु के बारे में सोचते हो, what you know about Christ, जो मसीह के बारे में जानते हो, so is he. वैसे ही वो है. And that's what we are. और आज हम वैसे ही हैं. Because we know Christ. क्योंकि हम मसीह को जानते हैं. Might we know Christ? और एक बार हम जब जानते हैं, so we are. वैसे ही हम होते हैं. In our behavior, हमारे स्वभाव में, wherever we are going, जहाँ कहीं कहीं भी जाएं हम. Because of Christ. मसीह की वजह से. Like Isaiah 55 verse 6 says. यशायाह का 55:6 कहता है. Let's think about thoughts. Okay, there is a verse about thoughts. ये विचार के बारे में एक वचन है. Isaiah 55:6 says, seek the Lord while he may be found. वो कहता है कि यहोवा की खोज करो जैसे वो पाया जाए. Call upon him while he is near. और जब उसको बुलाओ जब वो नजदीक होता है. I was after a long time in my like
I was observing this verse, Isaiah 55 verse 7. यशाय का 55:7 को मैं लंबे समय के बाद मैंने देख रहा था। Skip this verse. अक्सर एक तरीके से हम वचन को छोड़ देते हैं। 55:8 and 55:9. और 55 का 8 और 9वीं पंक्ति हमें बड़ी पसंद आती है। Right? Now let's see what 55:7 says. और 55 का जो 7 है वो कुछ इस प्रकार से कहता है। Let the wicked forsake his way. जो दुष्ट है अपने मार्गों को छोड़ दे an unrighteous man his thought और अधर्मी अपने विचारों को छोड़ दे like let him return to the lord और परमेश्वर की ओर फिर जाए and he will have mercy on him और परमेश्वर उसको पूरे तरीके से उसे and to our god for he will abundantly pardon क्योंकि परमेश्वर वो बहुत अच्छा है जो पूरे तरीके से क्षमा करता है what opportunity for a wicked and unrighteous man एक अधर्मी और एक दुष्ट व्यक्ति के लिए कितना अच्छा अवसर है to forsake it उसे बस उसे नकारने की जरूरत है forsake his thoughts उसके विचारों को नकारने की जरूरत है उसके मार्गों से भटकने की जरूरत है it says for my thoughts are not your thoughts फिर यशायाह का 55:8 कहता है कि मेरे विचार तुम्हारे विचार नहीं no your ways are my ways या तुम्हारे मार्ग मेरे मार्ग नहीं है because Isaiah 55:9 says क्योंकि 9वीं पंक्ति for as the heavens are higher than the earth क्योंकि जैसे उस स्वर्ग से पृथ्वी दूर है my ways वैसे ही मेरे मार्ग higher than your ways तुम्हारे मार्गों से कहीं ऊंचे हैं my thought than your thoughts और मेरे विचार तुम्हारे विचारों से ऊंचे हैं we are thinking and thoughts हम सो विचारों के बारे में सोच रहे हैं what we sow in our thoughts and thinking हमारे सोच में जो हम बीज बोते हैं that makes lot of difference वो बहुत बड़ा फर्क पड़ जाता है उससे Satan wants to attack our thoughts. शैतान हमारे विचारों पे सबसे पहले आक्रमण करना चाहता है. Gets our mind. एक बार हमारे मन पे आक्रमण कर लिया. Gets our behavior. हमारे स्वभाव को भी समझ सकता है. हमारे चरित्र को भी ले लेगा फिर वो. Which we don't want to give. जो हम नहीं देना चाहते. False nature wants to surrender to Satan. पुराना पापी स्वभाव जो समर्पित होना चाहता है शैतान. New nature wants to surrender to Christ. लेकिन नया स्वभाव यीशु मसीह को समर्पित होना चाहता है. New nature's thoughts are higher than earth. जो नए स्वभाव है उसके विचार कहीं ऊंचे हैं इस पृथ्वी से than the ways of the man मनुष्य के मार्गों से बढ़कर है the new nature of which is new man new adam और जो नया व्यक्ति जो नया आदमी है उसके जो स्वभाव है उसी में when we starts जब हम उसके विचारों में जीते हैं when we get to know him जब हम उसे जानने लगते हैं that changes me सब कुछ बदल देता है मुझे every day हर दिन Every day we have a two man. I was this morning. I was speaking to MPC. आज सुबह मैं MPC से बात कर रहा था। दो व्यक्ति हैं। Two man. हम दो व्यक्तियों को हमारे भीतर लेकर चल रहे हैं। Old man. पुराना व्यक्ति। Not on 31st December. ऐसा नहीं कि 31 दिसंबर को था। I remember when I was small. मैं याद है जब मैं छोटा था। These two like you know what you say. Burn the old man. हम बुराने पुराने व्यक्ति मारे थे जला देते थे उसमें। Put on beard and you know what not old clothes और यानी कपड़े सारी चीजें लगा के एक चीज को जला देते थे। Moment the 31st night 12 midnight और पूरी बारी रात रात 12 बजे रात को। Burn the whole what you say scarecrow. वो पूरे जैसे बनाते थे उसका कुत्ता ये सबसे जला देते थे। Now it's happening I don't know. आपने चापनी नहीं नहीं मटाने जो विचार ऊंचाई से अद्भुत है like what do you think about the Christ आप यीशु के मसीह के बारे में क्या सोचते all answer of our life is found in this question इस हमारे जीवन में सारे प्रश्नों का उत्तर इसी बात पर मिलता है like the Hebrew verb found in this meaning इस शब्द में जो इब्रानी जो शब्द पाया जाता है like this वो इस प्रकार से कुछ as he is all along in his heart जैसे वो अपने हृदय में है so he is in his act वो वैसे ही अपने कार्यों में भी है like Hebrew word for this is calculate जो इब्रानी शब्द है उसके लिए होता है the thing means calculate जो सोचने का मतलब होता है गिनती करना recognizing या पहचानना like thinking सोचना Like Dr. Stevens said this once. Dr. Stevens ने एक बार इस प्रकार से कहा। Many of the booklets. बहुत सारे पुस्तकों में। Heart is the center of all motivational thinking. सारे आप जो आपका हृदय है वो सारे सोच की एक जड़ है। That's why it is very important the receiver. इसलिए जो स्वीकार करता है बहुत महत्वपूर्ण है ये receiver है आपका। Protect this receiver. इसे आपको संभालने की जरूरत है। What you sow in your head. अपने सर में जो आप बीज बोते हो That's why we are very careful about gossip. इसलिए हम गपशप के बीच बीच में बातें करने के बारे में बहुत सोचते हैं। या पूरे विचारों के बारे में सोचते हैं। We are very careful about anything which is we are seeing around our world. इसलिए हमारे आजू-बाजू जो भी दिखता है हम उसके बारे में थोड़ा सोचते हैं। Fashion, the system of the world. संसार का कार्य जो फैशन है वो चीजें। You know, thinking is even eyes capture and the thing we think. और ये होता भी है कि आपकी आंखें मानो तस्वीर ले लेती है और आपके मन में रहती है। Ear also captures. और आपका कान भी है जो उस बातों को पकड़ लेता है। Eyes आपकी आंखें that captures वो उसे पकड़ लेती हैं and
then something happens in our thinking. और फिर हमारे सोच में कुछ होता है. And if you meditate upon the wrong thing thoughts, अगर आप उस गलत सोच विचार पर मनन करने लग जाते हैं, your heart, वो आपके दिल में जाएगा. And so what is in your heart, आपके जो दिल में है फिर, so easy. वैसे ही आप करोगे. Listen to teaching. और जब मैं प्रचार को सुनता हूँ और शिक्षाओं को पाता हूँ, thoughts are corrected. मेरे जो विचार हैं सही होते जाते हैं. Right thoughts are going in. अब सही विचार हृदय में जा रहे हैं मेरे. Now what comes out? अब जो बाहर आता है. You know what comes out? जानते हो क्या आता है? When my thoughts are right. जब मेरे विचार सही होते हैं. Suspense. No. Christ-like nature. यीशु मसीह के जैसा स्वभाव आ रहा है. That is important. वो महत्वपूर्ण है. What I read. मैं क्या पढ़ता हूँ, मैं क्या देखता हूँ, मैं क्या सुनता हूँ, thinking, मेरा सोच, as I think, जैसे सोचता हूँ, it will go in my heart, मेरे हृदय में प्रवेश करता है, the heart is the center of all my motivation, कि सारे सोच की जड़ है मेरा हृदय, then that will bring beautiful nature of Christ, और वही एक अद्भुत स्वभाव को लेकर आएगा मसीह के. So now question was what I think of Christ. प्रश्न ये था मैं क्या सोचता हूँ मसीह के बारे में. Who is Christ? मसीह है कौन? We know. जानते हैं कौन है वो मसीहा. He preaches good tidings. वहाँ अच्छे खबर को लेकर आता है. He is a preacher who speaks about good news. ये प्रचार वो है जो अच्छी खबर को देता है. कितना अद्भुत प्रचार है. कितना अद्भुत प्रचार है जिसके लिए सुन सकते हैं. Christ who heals broken heart. ये टूटे हुए दिल को चंगाई देने वाला ये मसीहा है. This is a Christ who proclaims liberty. ये वो है जो आजादी की घोषणा करता है. This is a Christ who opens the prison. ये वो है जो बंदीगृह को खोल देता है और जो बंधन में उन्हें तोड़ देता है. Christ who opens the prison. और वो बंदीगृह को खोल देता है. He is a broken hearted. टूटे हुए हृदय को जोड़ता है. Christ who preaches the good tidings. जो खुशखबरियों को बांटता है. He is the one. वो है जो. And when we think about Christ, the way he preaches. और हम जब यीशु के बारे में सोचते हैं जो तरीके से प्रचार करता है, टूटे हुए हृदय को समझाता है, जिस तरीके से आजादी की घोषणा करता है और बंदियों को खोलता है या बंधन में टूटे लोगों को तोड़ता है, मैं वैसे ही बनता हूँ जैसा मसीहा है. Now my heart is not compassion because I'm emotion. मैं इसलिए अब मेरा दिल करुणा से भर नहीं जाता क्योंकि मैं भावुक हो जाता हूँ. Because God is speaking to me. क्योंकि अब परमेश्वर मुझसे बात कर रहा है. Thoughts has gone into my heart. हृदय में मेरे वो विचार प्रवेश कर चुके हैं. Like Matthew 11:28, come to me, those who are heavy. जैसे मत्ती का एक ग्यारह फ़र्स्ट कहता है, जो भी थके हुए लोग हैं बोझ से मेरे पास आओ. That's what who Christ is. यही वो यीशु मसीह है. He loves people. और लोगों से बहुत प्यार करता है. Philippians chapter 1 verse 21. Philippians का एक ही खेस. Paul says. और उस कहता है. To live is Christ. मेरे लिए जीना मसीह है. To die is gain. और मरना लाभ है वो. Philippians chapter 3 verse 7 says. Philippians का 3:7 कहता है. Like Paul at this time he was a senior citizen. और पौलुस इस वर्ष में मानो एक वृद्धावस्था में पहुंच चुका है. 60 वर्ष के ऊपर मानो. Like old senior citizen. Not that old. इतना भी बुढ़ा नहीं है लेकिन बुढ़ा व्यक्ति बन चुका है, हो चुका है यहाँ तक. But he was saying at this time. लेकिन इस वक्त में भी वो कह रहा है. What things were gained to me? जो चीजें मैंने अब तक पा चुकी हैं. This I have counted loss for Christ. मैंने मसीह के लिए उसे कोई लाभ कुछ हानि माना है. Verse 8 says. आठवीं पंक्ति कहता है. Yet indeed I also count all things loss for the excellence of the knowledge of Christ Jesus. और फिर भी मैं यीशु मसीह के उस बहुतायत के पाने के लिए सारी चीजों को एक हानि के जैसे मानता हूँ. Whom I have suffered the loss of all things and count them rubbish. और उन सारी चीजों को मैं एक तरीके से कचरे के समान मानता हूँ. Whatever I gained, जो कुछ भी मैंने पाया, took it as a loss. मैंने उसे मानो एक खोने के समान समझा. So that I know him. ताकि मैं उसे जान सकूँ. That's my thought. वो मेरी सोच. That's your thoughts. वो आपकी सोच है. And thoughts are right. और जब विचार सही होते हैं, we are ready to suffer. हम एक तरीके से पीड़ा में जाने के लिए भी सही तैयार होते हैं. Our acts are great. हमारे कार्य महान होते हैं. We are ready to suffer loss. हम उस खोने के लिए भी तैयार है चीजों को. Loss, what loss? कौन सा खोना? किस प्रकार का खोना? What I gained in this world. जो मैंने पाया है संसार में.
this was not happening to young rich ruler. ये जो व्यक्ति जो जवान यीशु मसीह के पास आया था उसके साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ. Luke chapter 18:18. लुका का 18:18. Like 18:18. 18:18. This rich young ruler. एक ये जवान लड़का जो यीशु के पास आता है. It's very systematic. बहुत ही व्यवस्थित रूप से कार्य कर रहा है. Not steal. मैं चोरी नहीं करता. Not murder. चोरी नहीं. चोरी नहीं किया. मैंने व्यभिचार नहीं किया. Systematic. सब कुछ बराबर है. Jesus said. यीशु फिर कहता है. You lack one thing. फिर भी एक चीज की अभाव. Sell everything to poor. सब कुछ गरीबों में बेच पांच दिन. And then you will have a treasure in heaven. और फिर तुम स्वर्ग में खजाना पाओगे. Come and follow me. और फिर मेरे पीछे हो ले. He was sad. वह दुखी हो गया इस बात को सुनकर. Because he was thinking something else. क्योंकि वह कुछ और सोच रहा था. See thoughts. तो सोचो उसका विचार. What you think? आप जो सोचते हो. That will be your behavior. वही आपका व्यवहार होगा. You're thinking of treasure in on this earth. अगर आप इस धरती पे खजाने के बारे में सोच रहे हो. And you want to do both. आप दोनों चीजें करना चाहते हो. We are not saying that we have to sell everything now. We have to be in the church 24/7. हम ये नहीं कह रहे कि सब कुछ बेच के कहीं देर के चर्च में 24 घंटे साथ रहो. That was a test for this year and rich young ruler. इस व्यक्ति के लिए यहाँ पे परीक्षा थी. He was sad. लेकिन वो दास हो गया सुनकर. Luke chapter 24, there is one more sadness. लुका के 24वें अध्याय में एक और है जहाँ पे दुखी की बात होती है. Two disciples. दो शिष्य. They are walking in Emmaus road. Emmaus के उस मार्ग पर चल रहे हैं. And they are sad. और वे दुखी. You know why they were sad? चाहते हो दुखी क्यों हैं? Because they don't know Christ. क्योंकि वो मसीह को नहीं. When you don't know Christ. जब आप मसीह को नहीं जानते हो. Like there is a conversation is happening. उनके बीच में वार्तालाप हो रहा है. Chapter 24, verse 17. 24:17 में कहता है लुका. Jesus. Unknowingly comes in between their conversation. अनजाने में से एक तरीके से बीच में आता है उनके बातचीत में. What kind of conversation is this that you have with one another? और फिर उनसे कहता है ये कौन सी बातें कर रहे हो तुम एक दूसरे के साथ? As you walk and are sad. और जैसे चलते हो तुम्हारे चेहरे पे उदासी है. You are sad. आप दुखी हो दिख रहे हो. And you know what after that what happened? जानते हो उसके बाद होता क्या है? Jesus opened the scripture. वचनों को यीशु मसीह खोलता है. Started teaching. It's like a mini Bible college. एक छोटा बाइबल कॉलेज. Two students. दो विद्यार्थी हैं वहाँ पे. And the eyes were opened. उनकी आँखें खुल गईं. And they said. और फिर उन्होंने कहा. Like did not our heart burn? क्या हमारा हृदय जला नहीं एक तरह से? Within us. हमारे हृदय में जो heart burning. हमारा हृदय मानो ज्वलनशील हो रहा था. While he was talking, जब वो हमसे बात कर रहा है, now they are joyful. अब वो खुश है. When the scripture is going inside us, जब वचन हमारे भीतर जा रहा है, what we are thinking is right. और जब हम सोच रहे हैं वो सही है. When listening is right, जब हमारा सुनना सही है, then something happens in our heart. तो फिर कुछ हमारे हृदय में होता है. Burning. और हमारा हृदय जो है वो जोश में आ जाता है और आनंदित होता है. How do we develop our thoughts? हम अपने विचारों को कैसे विकसित करते हैं? Doctrines, वचनों के द्वारा, सिद्धांतों के द्वारा, प्रार्थना के द्वारा. Like Philippians chapter 4 verse 7. फिलिपियों का 4:7 कहता है. You know, prayer also guards our heart. प्रार्थना भी है जो हमारे मन और हृदय को सुरक्षित रखता है. Prayer guards our heart and mind. हमारे मन को और हमारे हृदय को सुरक्षित रखता है. Peace of God is in us. परमेश्वर की शांति हमारे अंदर है. वही हमारे मन को हृदय को शांत करता है. This was about our thoughts. ये हमारे विचारों के बारे में. This was about our thinking. हमारे सोच के बारे में. What do you think about Christ? आप जो मसीह के बारे में सोचते हो. So we act. वैसे ही हम कार्य करते हैं. If you don't know much about Christ, अगर आप मसीह के बारे में नहीं जानते ज़्यादा, then we like, you know, are not sometimes our words are not right. हमारे शब्द सही नहीं होते. Sometimes our behavior is not right. और कभी-कभी हमारा स्वभाव. How do you know Christ? जितना आप मसीह को जानते हो. More you become like Christ. आप वैसे ही उसके जैसे समान बनते हो. How what is our limitation? उसकी सीमा क्या है तरीके से? No limitation. कोई सीमा नहीं है उसमें. Keep knowing Him. बस जानते रहिए उसे. Every day. हर दिन. Day night. दिन और रात. Meditate upon the Lord day and night. दिन रात परमेश्वर पर मनन करो. Psalms 1 and verse 2 says. Meditation also helps. कि मनन है जो मन आपको मदद करेगा. Thinking. हमारे सोच को. So let's pray. Thank you Lord for this wonderful night. धन्यवाद देते हैं परमेश्वर को शाम के लिए. You are with us. आप हमारे साथ हो. Thank you Father, we have a throne of grace. धन्यवाद परमेश्वर हमारे पास है. We can depend upon. जिस पर हम निर्भर रह सकते हैं. All the prayers are answered. हमारी सारी प्रार्थनाओं का उत्तर मिलता है. Because of prayers. प्रार्थना की वजह से. Peace of God guards our heart and minds. हम परमेश्वर की शांति हमारे मन को हृदय को सुरक्षित करती है. Prayer guards our mind. प्रार्थना हमारे मन को सुरक्षित करती है. Thinking. हमारी सोच को. Our thoughts. हमारे विचारों को. And our hearts also. हमारे हृदय को भी. Even the word helps us. वचन हमें मदद करता है. Think rightly. कि हम सही तरीके से सोचें. So thank you Jesus. धन्यवाद यीशु. We have this in our हमारे पास ये है. In Jesus name we ask. यीशु मसीह के नाम से.